अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खुदाबख्श और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे कि हिचकी क्यों आती है और इसकी वजूहात क्या होती हैं और इसका इलाज क्या हो सकता है। इस वीडियो को समझने से पहले तीन बातों का जान लेना बहुत ज़रूरी है। पहली बात, डायाफ्रेम। डायाफ्रेम एक डोम शेप मसल्स होते हैं जो मखरूती नुमा होते हैं। ये हमारे ऑर्गन सिस्टम्स जो अंदर मौजूद हैं, रिब्स के अंदर या रिब्स के नीचे, उनको दो हिस्सों में तकसीम कर देता है। ऊपर वाले हिस्से में दो वाइटल ऑर्गन्स होते हैं। नंबर 1 हार्ट, दिल। नंबर 2 लंग्स यानी फेफड़े। और इस डायफ्राम के नीचे जो दूसरा हिस्सा होता है उसमें आपका स्टमक यानी मैदा, पेंक्रियास यानी लबलबा, स्प्लीन यानी तिल्ली, लीवर यानी जिगर, इस तरह से गॉल ब्लैडर और इंटेस्टाइन यानी अंतड़ियां मौजूद होती हैं। और ये डायफ्राम इन दो हिस्सों को अलग अलग कर देता है। ऊपर वाले हिस्से में हार्ट और लंग्स हमारी इस वीडियो में ज़्यादा फोकस में रहेंगे। दूसरी बात जो समझने वाली वो ये है कि हमारे लेरिंग्स में, हवा की नाली में एक वॉइस बॉक्स होता है जो आवाज पैदा करता है। जब भी हवा बाहर से अंदर जाती है या अंदर से बाहर आती है तो वॉइस बॉक्स से टकराती है। वॉइस बॉक्स में वाइब्रेशंस पैदा होती हैं और उससे आवाज पैदा होती है। यानी जब मैं बोल रहा हूं तो हवा के अंदर जाने और बाहर निकलने की वजह से वॉइस बॉक्स में जो वाइब्रेशन होती है उसकी वजह से आवाज पैदा हो रही है और आप उसको सुन रहे हैं। तीसरी अहम चीज जो हमें समझना है वो है कि जब ये डायाफ्राम आमतौर पर एक रेगुलर मूवमेंट करता है, जिनको दो नाम दिए जाते हैं। जब वो कांटेक्ट करता है यानी ऊपर की तरफ ऐसे, और नंबर 2 वो रिलैक्स करता है। कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स। अब हम देखते हैं कि हमें हिचकी क्यों आती है। तो पहली बात यह है कि जब हमारा डायाफ्राम ऊपर की तरफ कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ऊपर मौजूद लंग्स यानी फेफड़े थोड़े सिकुड़ते हैं, उन पर एक प्रेशर डेवलप होता है। जो ही ये ऊपर होता है फेफड़े सिकुड़ते हैं और हवा बाहर निकल जाती है। लेकिन इसके उल्ट जब डायफ्राम रिलैक्स होता है तो फेफड़ों का साइज फैल जाता है, उन पर प्रेशर कम हो जाता है और बाहर से हवा फेफड़ों में दाखिल हो जाती है। इसको हम सांस लेने का अमल भी कहते हैं। अब जब डायाफ्राम इर्रेगुलर मूवमेंट करता है यानी इरिटेट हो जाता है तो वो एकदम से रिलैक्स करता है। तो जो ही वो तेजी के साथ रिलैक्स करता है फेफड़े तेजी के साथ फैलते हैं और बाहर वाली हवा तेजी के साथ अंदर जाती है। जो ही ये तेजी से अंदर जाती हुई हवा वॉइस बॉक्स से टकराती है तो फिर जोर से एक आवाज पैदा होती है जिसे हम हिचकी कहते हैं। जस्ट लाइक दैट। मुख्तलिफ लोगों में हिचकी की बहुत सारी वजूहत हो सकती हैं, लेकिन डायाफ्राम की इर्रेगुलर मूवमेंट यानी इरिटेट होना सब में कॉमन होती है। ये किसी भी उम्र में हो सकती है। हत्ता कि मां के पेट में जो बच्चा मौजूद होता है उसे भी हिचकी आती है। लेकिन जो अहम बात इसमें नोट करने वाली है वो ये है कि हिचकी का दौरानिया वो उम्र के साथ साथ कम होता जाता है। हिचकी कई और सारी वजूहात की वजह से भी आ सकती है, जिनमें से चंद एक हम आपको बता देते हैं। मिसाल के तौर पर बहुत ज्यादा खाना खाने पर, बहुत तेजी के साथ खाने पर, या मिर्ची वाला खाना अगर आप खाएंगे तो भी आपको हिचकी लग सकती है। बहुत ज्यादा ठंडा या बहुत ज्यादा गर्म मशरूब पीने से, बहुत ज्यादा गर्म या बहुत ज्यादा ठंडे कमरे में से बाहर निकलने पर भी आपको हिचकी हो सकती है। आपको हिचकी हो सकती है किसी जहनी दबाव की वजह से भी।
स्ट्रेस की वजह से भी आपको हिचकी हो सकती है। शराब के पीने से हिचकी आ सकती है। आप जोर जोर से खांसते हैं, हिचकी आ सकती है। आप जोर जोर से हंसते हैं, हिचकी आ सकती है। तो ये चंद एक वजूहात हिचकी की हो सकती हैं। हिचकी कोई बहुत बड़ा मसला नहीं होता, ये थोड़ी ही देर में खुद ही ठीक हो जाता है और डायफ्रेम अपनी रेगुलर मूवमेंट को कंटिन्यू कर लेता है। लेकिन इसको ख़त्म भी किया जा सकता है। उसके लिए आप पानी का एक गिलास पी सकते हैं, जिससे हिचकी खत्म हो सकती है। आप शुगर खा सकते हैं, चीनी खा सकते हैं, जिससे हिचकी खत्म हो सकती है। आप अपना ध्यान किसी दूसरी तरफ लगा लें, तब भी हिचकी खत्म हो सकती है। या किसी भी तरीके से अगर आप खून के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ा दें, तब भी हिचकी खत्म हो सकती है। लेकिन अगर फिर भी आपकी हिचकी खत्म नहीं हो रही, तो आप अपने डॉक्टर से रब्ता करें और उनको अपना मसला बताएं। हमारी वीडियो देखने का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।